फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा पबजी मोबाइल का एक सीक्रेट जिसमें हम लेंगे कंपेनियन, जो कि एक बर्ड है फ्रैंकन, जिसका घोंसला है बिल्कुल नोवो और मिल्टी ब्रेस के बीचों बीच। हम वहीं जा रहे हैं अभी। जस्ट मैप पे लोकेट किया हुआ है मैंने। ये रहा, यहाँ एक लैब है उसके, जहाँ पहले एक चेरी ट्री था, अब वहाँ इन्होंने घोंसला लगाया है पंछी का। चलो उसे लेके देखते हैं। अगर हमने चिकन डिनर जीत लिया तो परमानेंटली हमें फ्रैंकन मिल जाएगा, और वो भी फ्री में। अगर हमने जीत लिया चिकन डिनर तो ट्राई करेंगे। चलो उतर गए, चलो चले अब देखें ज़रा फ्रैंकन का घोंसला। ये रहा घोंसला, जाएंगे हैच। विजिबल रखना है, ओके फ्रैंकन ले लिया मैंने। ये सिर्फ हमें विजिबल होगा और किसी को भी नहीं। हमें, हमारे दोस्तों को, हमारे एनिमीज़ को नहीं होगा विजिबल। ये बहुत अच्छा है। इसमें टोटल 4 अंडे हैं मेरे ख्याल। चलो देखे जाए कितने अंडे हैं। 4 की 5, 1 2 3 4। फ्रैंकन की जय जयकार। अच्छा, जय लेट गए तो हवा में उड़ेगा। और मेरा फ्रैंकन, वाह मेरा फ्रैंकन, अच्छा मिल गया। उड़े, ये तो उड़ता नहीं यार। भाई तू भी उड़ना प्लीज़, उड़ना, उड़ फ्रैंकन। देखिए उन्होंने क्या उड़ा दिया यहाँ से चेरी ट्री की। गया चेरी ट्री गया। इसके बाद ऊपर आके आप इस घर को लूट सकते हैं, जिससे मेरे को कई बार फ्लेयर गन मिली है। इस छोटे से घर में इतनी लूट मिल जाती है कि अगर आपके आसपास कोई बंदा उतरे, आप फटाफट घर में घुस के उसे लूट के मार दो। देखिए और क्या मिलेगा मेरे को इस घर में। ये बाहर जाने का रास्ता, उधर सा मिलिट्री में। बॉट साहब आ गए थे हमें मारने पर, बॉट साहब खुद मर गए। थैंक यू बॉट साहब आपकी हेल्प के लिए। यार बॉट्स भी आते हैं काफ़ी। एक फ्री का किल भी मिला, और क्या चाहिए। किल फ्री के किल। पर देखिए यहाँ मेरे को कितनी बार यहाँ एक फ्लेयर गन पड़ी मिली है। ये देखो ऐसा बार, फिर एक घर में इतनी लूट, कितनी और कितनी। यार फ्लेयर गन नहीं है क्या इस घर में। ओहो कार 98, देखा क्या लूट है दोस्तों इस घर में। स्टार्टिंग में बिल्कुल कार 98, जो कि एक अच्छी स्नाइपर गन है। थैंक यू फ्रेंड्स, बाकी बाद में मिलेंगे आपसे। बाय, अलविदा। प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर करें इस वीडियो को। दबा के लाइक का बटन ठोकें फ्रेंड्स, ताकि मैं और पबजी मोबाइल की वीडियोस बनाऊँ।